happy and healthy and safe. Hi everybody, this is Shama Sikandar and today I'm going to share with all of you what I've been doing in my quarantine time. Well, just like everybody else, I'm at home enjoying my time with my family, physically but connected internetically. <That's> stupid. No. If need be, I can cook. I can manage to cook. So I'm like renewing my cooking talent and learning to make some healthy desserts and some healthy pasta and stuff like that. Then I either work out for an hour at home, or I clean whatever I need to clean, because that's also a kind of workout. It sort of burns a lot of calories. I usually don't like to write, but now I have been writing a bit. I'm very good at visualizing. I'm very good at thinking, so my thoughts are pretty witty and deep. The only problem so far has been that I've never been able to pen it down. So luckily now I am doing that, thanks to quarantine life. I also like to paint, so I will start doing that from tomorrow. Yeah, I have a lot of paint at home, so I'm going to use that. And so I look at this quarantine in a very positive way. I look at it as, now you can actually breathe. Now you can be calm. And now there's no distraction, no outside noise to distract you. Now you are at peace with yourself. This is the best time to self-introspect. This is the best time to learn about yourself. This is the best time to make yourself your best friend. Learn about your thoughts. Why do you think those thoughts? Why do you do certain things that you do? Is it because of your conditioning, or is it you actually want to do those things? So I think, you know, use this time to do all of that. Think of it as not some kind of punishment to you, but something that is a gift of the universe to you. And baki to bimariyan ye wo sab to aati rahegi aur jaati rahegi. You know, this is a fight we are fighting. You know, everybody is doing their best, I'm sure. The ones who are not, I would like to request you to please stay at home. That's all that you need. You need to just stay at home, and you need to just stay clean, and teach your maids, teach your help, or educate people around you about this. And stay at home, just be respectful. और सबसे बात, आपने अपनी बेटी के बारे में पहले भी बहुत बार बात की है कि आप खाना बना रहे हैं, तो फैमिली को तो बहुत समय के बाद आप ऐसे मिले होंगे इनफैक्ट, तो रिएक्शन क्या रहा आपकी बीवी का, आपकी बेटी का अभी तक? शुरुआत के कुछ दिन बहुत एक्साइटेड थे, उन्हें बड़ा अच्छा लग रहा था कि पिताजी घर पे हैं। अब उन्हें थोड़ी थोड़ी परेशानी होती है कि मैं कुछ उनके जिंदगी में खलल भी डाल देता हूँ, तो बट नहीं, अच्छा है रिएक्शन, सब खुश हैं, मजे ले रहे हैं, एक मौका मिला है बस। कल रात आपकी फिल्म अंग्रेजी मीडियम का प्रीमियर हुआ आपका, जी रोल एक है बट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट फिल्म रही है, तो आज राधिका ने एक स्क्रीनशॉट भी शेयर किया जिसमें आप लोग सब ने इकट्ठे देखी, तो क्या बातचीत रही कल? सब चूंकि मिल नहीं सकते हैं, तो ये इसके टेक्नोलॉजी के मीडियम से हम सबने एक दूसरे से बातें की, किसका क्या चल रहा है जीवन में, कैसा है, तो सबसे वही शेयरिंग हुई, बातें हुई। अच्छा हुआ। इरफान का क्या रिएक्शन रहा, क्योंकि उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट फिल्म है और हम सबके लिए भी इतनी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इरफान को इतने टाइम बाद हमें देखने को मिले थे स्क्रीन पर। जी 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 जी, जी। नहीं, मेरी कल उनसे बात नहीं हो पाई। अच्छा। हाँ, इरफान सर से, तो ऑफ कोर्स अच्छा ही होगा, लोग देख रहे हैं, लोग काफी पसंद कर रहे हैं। स्पेशली डिसअपॉइंटमेंट के बाद आई, क्योंकि उसी टाइम कोरोना वायरस स्प्रेड शुरू हुआ था तो थिएटर्स वगैरह बंद हो गए थे, उस टाइम आप लोगों का क्या रिएक्शन था? वो एक ऐसी परिस्थिति थी जिसमें सबसे पहले प्राइम कंसर्न सेहत है, सिनेमा का व्यवसाय करना, और लोग सेहतमंद होंगे, समाज खुशहाल होगा, तभी लोग सिनेमा देखेंगे। ऑफकोर्स प्राइम कंसर्न जनता का सेहत है, और मुझे दुख होता है कई बार देख के कि इस लॉकडाउन में भी बगैर अर्जेंट
ना हुए कई लोगों को देखता हूँ जहां तक वीडियो में के निकल जाते हैं, पुलिस को मारना पड़ता है जी। मुझे लगता है कि आपको अपने सेहत की भी चिंता नहीं है तो फिर तो बड़ा मुश्किल बात है। आप रहिए घर के अंदर थोड़े दिन, आदत तो रखिए। हाँ, बहुत छोटी सी चीज इस टाइम हमसे मांगी जा रही है कि हम सब घर में रहें। और वो मांगी नहीं जा रही है, वो आपके सेहत के लिए जरूरी है। बिल्कुल, आपको अपना ख्याल करना है। आप एक लड़ाई लड़ रहे हैं, उस लड़ाई में आपको अपने घर के अंदर रहना है, बस इतनी छोटी सी बात। अंग्रेजी मीडियम की बात कर रहे थे हम लोग तो। आपका सीन बहुत ही मजेदार है, आपका दीपक और इरफान का। तो शूटिंग का एक्सपीरियंस कैसे रहा, क्योंकि आपने अक्सर बताया है कि आप इरफान को बहुत ही हाई रिगार्ड में रखते हैं, दैट इज द रीजन। बिल्कुल, मेरे लिए बहुत सुखद था। मैं पहली या दूसरी बार मिल रहा था उनसे, हाँ दूसरी बार तीसरी बार मिल रहा था उनसे, बट दो बार इसके पहले बहुत ब्रीफ मुलाकात थी, कभी इत्मीनान से बात नहीं हुई। तो मुझे उनके साथ एक स्क्रीन एक फ्रेम में खड़ा होना था, तो मैं तो भाव विभोर था। एक जो मैं उनका फैन हूँ, उस फैन की इच्छा पूरी हो रही थी उस दिन, तो मैं उन्हें देख रहा था और बहुत खुश था। मेरे लिए एक सपना का सच होने जैसा था। मैं प्रोड्यूसर को बताया कि यार मुझे पार्ट करना है कुछ भी, तो उन्होंने एक बड़ा पार्ट ऑफर किया, बट मेरे पास समय नहीं था। मैं बोला कुछ भी, एक तो बोले एक सीन है, बोले मैं कर लूंगा एक सीन। तो बहुत सुखद था, बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था। इसके बाद आपकी दूसरी एक और फिल्म आने को तैयार है, जिसका ट्रेलर आज हम लोगों ने देखा, एक्सट्रैक्शन, क्रिस हेम्सवर्थ के साथ। तो उसके बारे में आप हमें क्या बताना चाहेंगे? और हाँ, मुझे अचानक वहां से रूसो ब्रदर्स के यहाँ से मैसेज आया यूएस से कि भाई एक फिल्म में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है, तो ये वो करना है तुम्हें, हम चाहते हैं। केमियो काइंड है, बहुत बड़ा रोल नहीं है ये, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट सा केमियो जैसे किस्म का है। तो मैं बोला यार ये तो ठीक है, बड़ी बात है, आप लोग मतलब मेरी प्रतिभा उन तक पहुंच गई है, इल्ले तक। मैं बोला मैं ऑफकोर्स करूंगा, हंसी खुशी करूंगा। तो मैं गया और बामुश्किल दो दिन का काम था, मैं करके आ गया। ट्रेलर का अच्छा रिएक्शन है, लोग बहुत पसंद कर रहे हैं जी। बिल्कुल, और इनफैक्ट एवेंजर्स के बाद उनकी ये पहली फिल्म है, तो काफी एक्साइटमेंट भी है। क्रिस हेम्सवर्थ के साथ, मतलब उससे पहले आपने उनकी एवेंजर्स या कोई भी और फिल्म, आप उनके काम से कितने कन्वर्सेंट थे? शर्मिंदगी वाला सवाल आपने किया है, जो आदमी मिर्जापुर खुद अपना काम एक साल बाद देख रहा है दो एपिसोड, तो दूसरों का काम समझिए कितना मुश्किल है मेरे लिए देखना। तो मैं बहुत कम फिल्में देखता हूँ, बहुत कम मतलब लिटरली बहुत कम। तो आई थिंक इस वजह से मेरे काम, मेरी परफॉर्मेंस थोड़ी यूनिक दिखती है, ऑर्गेनिक दिखती है, क्योंकि मेरे ऊपर बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं है एक्ट्रेस का, क्योंकि मैं फिल्में ही कम देखता हूँ। मेरे लिए रेफरेंस पॉइंट एक्टिंग का रेफरेंस एक्टर एक्टिंग नहीं है, जिंदगी है। इसलिए मेरी एक्टिंग में थोड़ी मौलिकता, मौलिक को क्या बोलेंगे इंग्लिश में, ओरिजिनलिटी दिखती है, क्योंकि मेरे लिए रेफरेंस कोई एक्टर नहीं है या किसी और की एक्टिंग कम है ना के बराबर है। तो ये फिल्में ज्यादा ना देखना ये शुरू से है या अब काम के कारण आप ज्यादा? शुरू से है, क्योंकि जिस उम्र में आप फिल्म देखने की आदत आपको पड़ती है ना, उस उम्र में सिनेमा और टेलीविजन हमारे पहुंच से बाहर था। तो मैं ऑलमोस्ट मेरे घर, मैंने पहली बार टीवी सेट देखा एनएसडी हॉस्टल में जब मैं 26 साल का था, तो मेरे पास टीवी देखने का एक्सेस मिला। सिनेमा पहली बार थिएटर में देखा होऊंगा 16-17 टेंथ के बाद में, 15 की उम्र में जी। तो साल में 2-3 बार थिएटर जा पाते थे कम मुश्किल से। तो जिस उम्र में आपको आदत पड़ती है सिनेमा देखने की, उस उम्र में सिनेमा और टीवी मेरे से बहुत दूर थी, मैं मेरी पहुंच से बाहर था, इसलिए मुझे आदत नहीं लगी। और थिएटर करने लगा, थिएटर देखने लगा, तो थिएटर नाटक के दरमियान फिर जर्नी कहीं और चली गई। ये आई है चाय और ये आई है मेरी बीवी, आए चले। एक्सट्रैक्शन आपके लिए एक इंटरेस्टिंग, मतलब जहां से आप शुरू हुए आज आप खुद बता रहे हैं कि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि फैमिली को भी दे पाए, इतने ज्यादा बिजी रहते हैं। ये शायद जो एक हमें पीरियड मिला है ये इंट्रोस्पेक्शन का भी है, तो अपनी जर्नी के बारे में क्या सोचते हैं, आज जहां तक पहुंचे आगे कहां जाना चाहते हैं, क्या थॉट्स हैं आपके इसके बारे में? देखिए, अभी आप अचानक आपकी बातों से मुझे ख्याल आया कि एक वक्त था जब मैं टीवी अफोर्ड नहीं कर पाता था,
घर में नहीं था टीवी सेट मेरे पटना में चाहे गांव में, और अब एक वक्त है कि मैं अभिनेता बन गया हूँ और खुद टीवी में आता हूँ, बट अब टीवी देख नहीं पाता हूँ, उतना भी समय नहीं है। बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग, मतलब क्या बताऊं मैं आपको। मैंने तो जिंदगी में भी नहीं सोचा था कि कल एक किस्सा याद कर रहा था, पिछले दिनों में सुनील गावस्कर जी से मिला था जी। तो बचपन में मैं गांव में रेडियो पे उनको सुनता था खेलते हुए कमेंट्री में कि खेलते हैं वो, और मैंने जिंदगी में नहीं सोचा था कि जो 9 साल का बालक सुनील गावस्कर से किसी दिन मिल जाएगा, और मैं 40 साल का हुआ ऑलमोस्ट 31 साल बाद मैं उनके सामने बैठा था और ये किस्सा मैं उन्हें बता रहा था कि सर मैंने जिंदगी में नहीं सोचा था कि आपसे मिलूंगा, आपको देखूंगा सामने से, ये सेम सुनील गावस्कर हूं या जैकी दाग के साथ। जैकी दाग से जब मैं मिला घंटों बातें, क्रिमिनल जस्टिस एक शो कर रहे थे हम। जी जी बिल्कुल। इन दिनों लोग बहुत देख रहे हैं लॉकडाउन का, उसको पसंद कर रहे हैं, मुझे मैसेज आते हैं क्रिमिनल जस्टिस पाउडर एक सीरीज है नेटफ्लिक्स पे, उसका क्रिमिनल जस्टिस हॉटस्टार पे है। तो बहुत सारे लोग ये लॉकडाउन में मेरे पुराने काम डिजिटल स्पेस पे देख के मैसेज कर रहे हैं, तो जैकी दा को भी मैं यही बात बोला कि मैंने तो सोचा भी नहीं था राम लखन देखते वक्त पटना में कि एक दिन मैं राम लखन में के राम से मैं मिलूंगा। तो जिंदगी ऐसे सरप्राइज आपके लिए रखती है ना कि पूछो मत पूछो मत। आई थिंक इस मिरर में सनसेट भी दिख रहा होगा पीछे, बिल्कुल शुरू हो गया दिखना। बहुत सुंदर हुआ है, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है, और मैं ट्राई करता हूँ कि आपको पीछे का हिस्सा भी दिखाऊं। वाओ बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है। इस बीच में मैं अपनी चाय की एक चुस्की ले लेता हूँ। आप प्लीज चाय पीते रहिए। ये देखिए एक आर्ट वर्क बना के मेरी लाई है मेरी बीवी कहीं से खरीद के जी। आपका घर भी बहुत सुंदर है। मैं थोड़ा वैसे भी आइसोलेशन में रहता हूँ, मैं वैसे बॉम्बे से एक आइलैंड है बॉम्बे शहर से 2-4 किलोमीटर दूर। तो ट्रैवलिंग में प्रॉब्लम नहीं होती? नहीं होती, जल्दी जाना होता है तो बोट से चला जाता हूँ। अच्छा मड आइलैंड ना? हाँ मड यहाँ जेट्टी से, और वक्त रहा तो बाई रोड जाता हूँ घूम के। अभी जिसके लिए मैं खुद एक्साइटेड हूँ बहुत ज्यादा वो है 83 जी, क्योंकि कुछ एक्सपेरिमेंट किया है उसमें 83 में। वो कहानी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही कमाल है, वो टीम सारे एक्ट्रेस उसमें कबीर सर, गुंजन सक्सेना के लिए उतना ही एक्साइटेड हूँ, उतना ही लूडो के लिए। लूडो मेरे ड्रीम डायरेक्टर थे अनुराग बसु, मेरा मन था उनके साथ काम करना, तो अनुराग दादा के साथ कर लिया। मैंने जिन जिन डायरेक्टर्स के बारे में सोचा